हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास है फ़ोन, आपको दिखा देते हैं मॉडल। ये देखिए, मॉडल है एफ 120B। इसके अंदर हम बताने वाले हैं बैटरी कनेक्टर जंपर के बारे में। अगर आपका कोई भी प्रिंट टूट जाता है और सप्लाई नहीं आती है तो आप कहाँ से कहाँ जंपर मार के इसकी सप्लाई बना सकते हैं, ठीक है ना। तो आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं हम। देखिए, पहले प्रिंट जो हमारा ग्राउंड होता है वो आपको देखिए यहाँ मारना है, ठीक है ना। और दूसरा पेंट अगर आपका टूट जाता है तो आपको देखिए यहाँ से यहाँ पर मारना है आपको, दूसरा वाला, ठीक है ना, बीच का बिल्कुल। और लास्ट का हमारे तीसरा होता है पेंट प्लस वाला, आपको यहाँ से लेकर आपको यहाँ मार देना है। तो इसके तीनों की सप्लाई बन जाएगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।